आज हम सब लोग बात करेंगे झंडू के आयुर्वेदिक कफ सिरप के बारे में। ये पूरी तरह से एक आयुर्वेदिक सिरप है। इसका उपयोग हम लोग सर्दी, एलर्जी वाले, खांसी, बलगम, जकड़न के लिए उपयोग में करते हैं। इस सिरप का उपयोग बड़ों में 2 चम्मच 10 ml दिन भर में 2 से 3 बार ले सकते हैं तथा बच्चों में 1 चम्मच 2 से 3 बार दे सकते हैं। इस सिरप की जो MRP है वो 125 रुपये की है। और इस सिरप का उपयोग करने से पहले एक बार अपने डॉक्टर से ज़रूर बात करें। झंडू कफ सिरप। धन्यवाद।